कमरा चाहिए, एक कमरा हम कर रहे हैं, जो फैसला होगा सब पूरा चैप्टर खत्म। जो पहले गए ये बताना हमको वो दे दो तो है भैया, वो नहीं बोल दो तो कि हमें जो मिल गया एक कमरा वो हमको कमरा चाहिए, हमको नहीं देगा। नहीं तो तुमको दस्तखत नहीं करना, दस्तखत नहीं करना तो बिल्कुल नहीं करना था। बाप के मरे का दुख बिल्कुल नहीं है राम दे। बाप के मरे का दुख नहीं, तुम्हें पर दुख, हमें दुख नहीं है। हमें तुम पर पूरा पटोर के रख लो। नहीं होएगा तो भैया बात है दोनों जन खेल रहा नहीं कछु फायदा नहीं है भैया। ऐसी तैसी तरह ऐसा लगा तो का नहीं मैं तो यार भैया तुमको है भी तो देखा हो यार भैया। बोल तो रहे हैं कि हमें एक कमरा दे दो, हमें मारे जा रहे भैया थे 75 जैसे 75 आदमी ना 2 जने तो 5 ही में कमी है ना, जैसे ऊपर नहीं 25 कमी है 25। हां 25 जैसे में 25 जैसे में कमरा वाले चाहिए। मैं बैठा रहा हूँ पूरे पंचन खत्म मैं नहीं बैठना इधर पास, हम नहीं बैठते हैं। ना बोला रहे थे तुम माने वाले नहीं हो, तुम माने वाले नहीं हो ना। इतना समझदार हो जाओ घर में भैया वो नहीं दस्तखत ना करे, बड़े भैया आप नहीं दस्तखत नहीं करने तो भैया कि हमें कमरा चाहिए। इतने समझदार बोल दे हम बोले रहे हैं सीधे सीधे बटेगा। बैठ के अंदर कर लो, अच्छा नहीं लगा हमारे जाया रहे यार भगवान की तरफ में हमारे यहां पे आए हैं जो भी है अंदर बैठ के अपने वो कर लेगा। सब रहे हैं यार मोहल्ला के जन के सामने दस्तखत भाई सब कछु भाई ने तुम बोल नहीं दस्तखत न करने थे रहे हो ना, तुम्हारा भी रहे हो नहीं रहे यार। पहले नहीं रहे, पहले 25 आदमी और रहे हैं। पहले तो 25 आदमी और रहे ना, फिर तो कैसे कैंसिल कर दिए। हाँ अब कंडे लकड़ी रखना जगह चाहिए, मालूम बारी में जगह चाहिए। करे हम भाई दादा करी तो कुछ करी से बताओ यार। तो है ही नहीं मैं कर रहा हूँ मौसिया हमने कहा चलो दे देते हैं। चल ठीक है, दादा करी सी जानकारी सी दादा मैं करूंगा भैया। आप ये कहता दादा करी तुम अपना दादा करी से तो हमने करो ना भाई, कोई दिक्कत नहीं है, हमें कोई परेशानी नहीं है। वैसे ही रहो, फिर दादा करी से तो फिर वैसे ही रहो, और तुम भी अपना काम करो, अपन भी अपना काम करते हैं, ठीक है। भैया तो समझदार है, बड़े है तो अरे तो भैया यहाँ हमें उल्टा समझा रहे हो यार, हमें यार मैं कछु कहे ना, पहले बताओ मैं आपसे कछु कहे हूँ नहीं तो कह लग से मांगी सी काम कर रही हूँ और की अलग से मांगी ये तो कह रहे हैं ना ये भैया हमें तुम कमरा नहीं दे रहे हैं, तुम सीधे सीधे भैया 1/2 करो। फिर मैं तो ये पैसा तो देने तैयार है ना, जैसे कौन? कमरा को तो 1,50,000 75 कमरा बन मैं ये जाएगा। कहा था भैया आप ही ले नहीं तो लेगा, कहा था तभी ले। में हमको दे दियो। मैं कछु गलती कह रही हूँ, कहीं ले वो भी लेता तो कह रहा हूँ बने बनाया आप ले लो। नहीं कमरा ले ले लो, ले कहीं ले ले बस ओके दो दे दियो, काम खत्म है। 2 कमरे 3 कमरा ले लो, 3 कमरा भैया 1/2 आधा करो, 1/2 एक इनके पास बन रहा है, इनके पास तो वो फ्री जा रहा है, इधर फ्री जा रहा है। उते भी मालूम उते भी एक तो मतलब उते पास कहाँ कमरा बनेगा बताओ, वहाँ पे कहाँ बने। हम तीनों कह रहे हैं, तीनों ले लेगा। तीनों नहीं लेना, हमें एक चाहिए, अभी एक कमरा चाहिए। कहाँ ले रहे हो? तीनों दे के तैयार है, उसी का बना है। अब बाप एक साथ बना कर लड़ाई तो हो भाई भाई ए मोरे पापा रे भाई पूरी बस चल रही मेरी एक बस हम लोग को थे नहीं है ना। अब जो अच्छा खराब तेरा बाप हाथ उठा के दिया है, संतोष मान रे भैया, संतोष मान। जो बाप देगा धूरा उठा के देगा बाप आदमी खुश रहे नहीं तो बाप का दम धूरा उठा के बाप दे जाता आदमी में खुश रहे थे। वो कह रही यार अब ऐसे बता रही है। बताओ क्या धूरा आदमी बाप दे जाता आदमी खुश रहेगा। अब बताओ केस अदालत कर रहे हैं तो किसकी बर्बादी, अपनी दोनों की बर्बादी। दोनों की एक की नहीं दोनों की मैं नहीं बोला कि मैं करी हूँ, मैं ये बोले उते भी फैसला जा सका, पहले जा सकते। अब जब ऊपर का कह रहे हैं तो केस अदालत नहीं भैया। अब तो समझ नहीं मन के ऊपर से जब नहीं मैं बुला थी सबका फोन करके मैं बुला रही हूँ, तो आप सबसे बात कर लिए चाहिए। उन्होंने से बात करने की जरूरत नहीं है, इनके पास 1 बार होगा, 2 बार होगा, 3 बार होगा फैसला इनके पास। मैं तो कहा था तीनों आप ले लेगा, भाई तीनों ले लेगा। बता भैया मैं सब में तैयार हूँ। होता है पास भैया 3 हिस्सा कैसे ले लो उसके पास? तुम यहाँ पे 3 हिस्सा यहाँ भी मांग रहे हो, खेत में एक अलग मांग रहे हो, एक अलग दे दिए, फिर उसमें और आधा और चाहिए। मैं नहीं करे हम भैया, तुम नहीं करे आधा करी सिस्टम में 5 पूरी घारी घारी काय का है नहीं तो वो काहे से निकल रहा है मकान से वो थोड़ा ना है कि तेरे उम्र में ना जो करी सी भैया दादा करे हम ओई से वो जिंदा में कर दो। अरे तो हल्ला ना कर रहे रोल मेरे अच्छा नहीं लगा ना
दोनों की जो सेवा बनी करे वो उसका जो बना करे, हमारा कहने का मतलब दोनों जनी जायदाद में बाकी बैठे। बिल्कुल। बाप जो हक दिया, हम कहीं तो 4 एकड़ जमीन है, 2 एकड़ ऐसी है, कोनो का 2.5 दे तो कोनो का 1.5 दे, तो कहने का मतलब तो जब ये फैसला भाव रहो तो ये फैसला तुमको माननी रहो है कि नहीं रहो है, हम ये तुमसे ये पूछते हैं। माने मैं पक्षवादी बात नहीं कर रहा, रातों रात इतने पास मालूम है, अच्छा है तय हो है? रातों रात इतने पास गोटी बैठ गई इतने पास की भैया जो अभी 2.5 एकड़ में से 1 एकड़ परपरस्ती के लिए दे गई इन्हें पास, बाकी 1.5 एकड़ बची। 1.5 एकड़ में भैया 75-75 डिसमिल दोनों लेने हैं, और ये वसीयतनामा भी लिख गया, वसीयतनामा भी लिख गया कि भैया दोनों हमारे अंदर आने के बाद में तुम दोनों ले लेना, ठीक है, आधो ले लेना। अब यहाँ पर रातों रात नहीं है, मैं पूरा उसको देना चाहता हूँ। 75 डिसमिल जो ज़मीन है मतलब 2.5 मतलब पूरी जाएगी, मतलब हमें कुछ नहीं मिलेगा, इनको मिलेगा पूरा। और ये तो जानकारी नहीं है। अब जब वहाँ हमको बैठे तो अब कहा यार, बोले यार नहीं अब उनको कुछ नहीं मिलेगा, कुछ नहीं दिया जाएगा, तब इसी को दे हैं। हाँ तो वह तो वही के बदले में ना फिर 5 लोग आधे एकड़ दया नहीं हैं। तो ये क्या है मालूम, ऐसा कर देना 25 डिसमिल जमीन वो भी कम कर दी, और यहाँ हमको को मिला था क्या बोलते हैं कहने का मतलब लड़े पहले हम नहीं कुछ रहे। से बर्बाद होगी तो दोनों की होगी, इसीलिए हम तुम ही मंजूर रहो। मोर कहे का मतलब 75 डिसमिल जमीन तो ही कहता है, 75 नहीं कहे, 25 डिसमिल जमीन का सवाल है ना। अरे लड़का क्या सुना था, ज्यादा सुन रहे हैं। अपना काम करा, भीड़ लगा लेके नहीं जा। या कढ़ाई चीक चला पे अंदर पे दोनों रहे हैं नहीं, रातों रात गोटी बैठ गई मालूम इतने पास। तो जब रजिस्ट्री वही है तो जानकारी नहीं नहीं हम लोग नहीं गए, हम लोग नहीं गए, मैं नहीं गया तुम्हारी रजिस्ट्री में। जानकारी पूरी है, जो भी गए हैं अन्य के दिन उतने नहीं भैया, बिहाने भाई गए हैं, बिहाना भाई मेरे को बुलाया लेकिन लेके नहीं गए। मेरे एक दिन हमारी भाई है, एक दिन इनकी भाई है। देखो यार, दो ना हमारा जानकारी पूरी है। घर में काले नहीं होना चाहिए, सबसे बड़ी बात यार भैया शकुन नहीं, मैं जाके घर तैयार में काले नहीं तुम लोग मालूम बोले भैया तुम मत जाओ, हम जा रहे थे पास, हम मैं फोन करूंगा मालूम होते पास, भैया मेरी बही उतर रखी है कहाँ पे, बैंक में रखी है, अगर वहाँ से मिलेगी तो तुम आ जाना। तुम नहीं ऐसे बोले थे ना? उनने तो काम नहीं भगा ना। दूसरे दिन की बात बोल रहे हैं, दूसरे दिन की बात। उनने आखिर गए है कि नहीं उनसे? दूसरे दिन, पहले दिन गया था तो जब 2 एकड़ की हो रही थी, पहले दिन गया था जब 2 एकड़ की हो रही थी। जब आप कहे है कि चलो 2.5 एकड़ की पूरी करवा लो, तब करवाए ना, नहीं करवाते रहे, नहीं कहे न, पूछ ले आप। मैं ये बोला था भैया अपन आपस में सब जगह से फंसत जा रहा हो, बताओ पहले पूछ ले 2.5 एकड़ की पूरी जब कहन है तब करवाए हैं, और हम अपनी आधे एकड़ की अपने नाम की नहीं करें। अब बताओ मंजूरी, अब पहले ये बताओ, और कहा थी हम नहीं रहे। भैया उस दिन ये चर्चा हुई थी हमारी कि भैया ऐसा करते हैं अपन मैं आपस ये में बांट कह रहा लेते हूँ, बाबू, हैं, कल है ठीक है, बड़ी तुम यहाँ ले लेते हो, वही बात बना के ना रहो, सुख शांति से रहो, बढ़िया। दोबारा जब दूसरे दिन जाने के लिए तो ये हमको लेके नहीं जाते, ठीक है, अकेले चले गए, अकेले रजिस्ट्री करवा के आ गए। इनको ये बोला मेरे को मान तुम घर में रहना, मैं बुलाऊंगा। इनकी मर्जी, सब भाई है मर्जी, बात होके गए हैं। जब कानून फैसला बनो है तो तुम हाँ सब पंच रहे हैं, कि कोनो पंच के रहे हैं, गांव बस्ती गांव के रहे हैं, गांव के रिश्तेदार बता देना, नाम ले ले, बता दे। कहाँ सिल्लू का भी रहे हैं ना, सब पंच रहे हैं ना, चन्ना भी रहे हैं, दे रहे हैं, लल्लू में सब, लल्लू में चंडे महा सब तो रहे हैं। तुम भाई भाई कलह न बनाओ, मेरे कहने का मतलब ये है जो रहे नहीं बना रहे भैया, हम ज्यादा नहीं कह रहे हैं कि इतना ही बोल रहे हैं कि भैया हमको एक कमरा जो पहले दिया था हमको एक कमरा दे दो, तुम यहाँ की ले लो, प्रेम से बन, प्रेम से जो बात बोल रहे हैं, दोनों भाई भी रहे हैं, सब रहे हैं, प्रेम से बोल रहे हैं। तो ये कहा कि यहाँ भैया हम यहाँ के ऐसा घूम के निकला खबर नहीं चाहते। आदमी रहे पर जात 13-14 जात के रहे। क्या है कल बहुत खराब है, 22-23 सभी तुम भी एग्रीमेंट, तुम भी, और वो मोहन मिश्रा ने स्पष्ट कह दिया था कि ये बिना कंप्यूटर में, हाँ कंप्यूटर सब में फील्ड है, सब में फील्ड है, फोटो कॉपी उसकी स्टाम्प की, स्टाम्प की सबकी फील्ड है, सब है आपके पास, सब है, जब आपके पास सब है। देखो वो तो सब है, सबसे बड़ा ये हो गया कलह खत्म में, कलह कैसे खत्म हो वो नहीं होना। कल है ये वही के नाम पर रहने, वही ना बंटवारा नाम है, वही के नाम पर है। अब वो सब कुछ होगा, हो नहीं ले ऑनलाइन तक होगा, यही तो है ना, सब आगे तक चला गया।
तो आगे तक अब चलो, ये रहेगा कि सब है तुम उसके भाई पास। भाई हो यदि तो बना सकते हो, वैसा वही नहीं तो हम कह रहे हैं, गुडविल में वही हम तो कह रहे बना, मगर जो निर्णय हो गया हो गया, निर्णय ठीक हो है। गया। अरे वो भी बनेगा तो कैसा न बनेगा हाँ, भाई, नहीं जो बनना चाहिए यार, वाह। पंच जो रहे हैं उनको भी तो वो करना पड़ेगा, नहीं होती पंचानी होती है कि नहीं होती? नेट में डाल दे इसी यार, नेट में वो पूरा उसमें है। अरे तुम जो कर ठीक है ना? अरे तो ठीक है, उसमें ये लिखा है भैया उसमें 2 एकड़ जमीन आपको दी जाएगी, आधा एकड़ बड़े भैया को दी जाएगी। आधा एकड़। रजिस्ट्री हो गई कितने, 2.5 एकड़ की हो गई। नहीं आपके नहीं तो आधे एकड़ 2.5 एकड़ की हो गई। आधे एकड़ आपको मिली है कि नहीं पहले बताओ। एकड़ की बात है। मिली है, हाँ ठीक है। तो आधे एकड़ मिली है कि मिली नहीं? है, रजिस्ट्री करवा दूसरी जगह मिली, दूसरी जगह मिली है। आपके कहे के अनुसार कि लगी तार जहाँ है तो उधर रजिस्ट्री करवा तो उधर मिल गई है ही नहीं। साथ में चर्चा हुई कि हम भी साथ में चलेंगे, तो तुम हमको लेके नहीं गए, तुम 2.5 एकड़ की करवा लिए, 2.5 एकड़ करवा लिए। आपके कहे के अनुसार भाई है ना 2.5 एकड़। हमारे कहे सिर्फ चर्चा हुई थी भैया हम भी साथ में चलेंगे, दोनों जन करवाएंगे वहाँ पे, और तुम है तो जाके 2.5 की करवा लिए और हमें तो इधर की कर देना चालू नहीं कर तो दिया। आप जब कह रहे हैं कि आप पूरी करवा लो हमको यहाँ दे देने लगे। मैं ये नहीं बोला था मानो कि तुम पूरी करवा, भैया ऐसा हो सकता रजिस्ट्री है, भैया की नहीं ऐसा हो गई है, कहाँ की, कहाँ की? आधे एकड़ मिल गई है। ऊँचा की नहीं हुई ना अभी, ऊँचा की नहीं हुई। अरे तो आधे एकड़ जो कह रहे हैं तो मैं अपनी करवाई हूँ कि नहीं आपके? हाँ वो करवा दिए हो, यहाँ से वहाँ हो गई ना, जब हो गई है तो यहाँ से वहाँ हो करवा गई। दिए हो ना, ठीक तो है, मैं भी तो बोल रहा हूँ करवा दिए हो। घर का फिर पैसा इधर कर दो, बाकी वहाँ पे 25 जो जमीन और रही है वो भी कम हो गई अपनी, अगर वो भी अगर नहीं देना तो भैया वो भी हम छोड़ देंगे, ठीक है, वो भी छोड़ देंगे। कहीं छोड़ देंगे भैया। बाकी यहाँ पे घर का जो है भैया हमको एक कमरा चाहिए, वहाँ पर रहने वाली छत चाहिए वहाँ पे। तुम भी यहाँ पर रहो, हम भी यहाँ पर रहेंगे, सब तुम भी रहो हम भी रहते हैं। क्या कर रहे हैं? बुलवा लेंगे तो चार बुलवा की जरूरत नहीं है, अपन दोनों जन ही बैठेंगे और दोनों जन चर्चा करेंगे, जो होगा अपन दोनों करेंगे, कोई आदमी बीच में नहीं आएगा यार, ठीक है। मैं तो कहा था एक तरफ से बताओ जैसन बटो है एक खड़ो तरफ खड़ो से एक तरफ तीनों जब देखे मैं तैयार हूँ कि बल्कि मैं पैसा जब मैं खुद ही तैयार हूँ। खुद ही तैयार हो तो भैया ये बताओ, 1/2 यहाँ पे, 1/3 यहाँ भी कर रहे हो, 1 एकड़ जमीन वहाँ अलग ले रहे हो और 75 का पूरा ले जब रहे हो। पहले बताओ तो फिर ये जब अब मैं बोला। खतबा की नहीं बात कर रहे बोला हैं, मैं। घर की बस है ना, घर की मैं बस है बोला। ना, पहले समझ मैं बोला बोलो ना, बोलो क्या सबका तैयार। दादा यहाँ पर जब वो बहू रात दिन करी सी उतने नहीं आए, 1 बजे दादा वो 1 एकड़ जमीन यही बात फिर से वही दई ना। गई है। बब्बू गलत बोला था, नहीं वो उसको अलग से क्यों किया। बता दादा के ने बताया स्पष्ट बताया कहा, नहीं बताया? 1 एकड़ जमीन दे के बाद में वो और दाई के बाद में 1 एकड़ और मैं रजिस्ट्री करवा रही हूँ बहू के नाम पे, और हाँ 1 एकड़ तो पहले दे देगी। पहले दे दी गई थी तो परवस्ती के लाने, दोबारा कैसे दोबारा जब बब्बू कुछ नहीं करता, मेरा आता नहीं है यहाँ, कुछ एक लोटा पानी नहीं देता, कुछ नहीं करता, स्वयं बताया है नहीं बताया, बब्बू सामने पर जात खड़ा। इसके वजह से मैं बहू के नाम पे या 1 एकड़ जमीन और करवा रहे हैं, तो 2 एकड़ जमीन दिया है, बहू को अलग से बताओ दिया। बब्बू गलत हो बात तो 1 एकड़ तो पहले दे गई थी। पहले की छोड़ वो तो छोड़ जो दे ठीक है भैया, एक दे काम बार वही भैया बताए बार वही हम सुनन बार और परजात सुनन हमसे बार। खाली अंगूठा लगवाएगा भैया, ऐसा करना है तो तुम अंगूठा लगाओ यहाँ पे, नहीं तो तुम पूरा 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 खत्म करो, तुम जाओ यहाँ से निकलो। अपनी हिस्सा की हमें मिल गई और तुम्हारी हिस्सा की तुम्हें रह गई है, दादा की हिस्सा की वो चाहिए। अब है लफड़ा वो बताएंगे हम चाहे वो गांव वाले के नाम पे कर दे तो हम कुछ बोले वाले नहीं है। गाँव के नाम में कैसे कर देता हो, तो हमारे नाम पे करता या हमारे नाम पे करता? तो हम अपनी बता रहे हैं ना, तो बोध काहे नहीं है यार भैया तुम और हम बोल तो रहे नहीं हैं। बोध नहीं है तुम और के भैया। नहीं तो यार दो कमरा ले ले, 1 कमरा हम ही दे दे, तो मैं कहते तुम दस्तखत काहे करी, तुम दस्तखत काहे क्यों करी? 2 दस्तखत चक्कर तो वो भी दस्तखत नहीं कर तुम दे। दस्तखत क्यों करी? जब तुम कमरा लिया ना तो दस्तखत क्यों करी? वो दिन तो बोले नहीं दे ना काहे ना बोलन दे, नहीं दे रहा हम कहते हमारा सिर कट जातो मगर हम दस्तखत ना करते, समझ में आई? जैसे यहाँ का कमरा मिले यहाँ का मिलो, ठीक है, दादा का भी एक कमरा मिले तो ठीक है ना, यहाँ का तुम ही मिले उसमें पैसा बढ़ा, ठीक है ना, कितने पैसा जो तुम सच्चा है तो इतने दे, ठीक है ना, मैं खुली किताब। अब जो दादा का कमरा है तो तुम्हारा कथन ये है कि दादा वाला हक बटना चाहिए। दादा वाला हक नहीं। सुनो तो मैं बिल्कुल सही बिल्कुल बोल रहा हूँ कि जो दादा वाला है तो तुमको है कि दादा का हक। अब 1 तो मिल गए, ओवर पे आप कच्चा लिए तो पैसा दे दिया अर्जुन ने पक्का का, ठीक है ना। अब वो दादा का बचा है कमरा, तो एक तो दादा के हक में रहा, उस कमरे के लिए कह रहे हो? वही बता रहा हूँ ना हमको यार, हमको यहाँ भी कमरा दिया गया तो कमरा पूरा नहीं दिया गया वहाँ पे। उस दिन तो तुम टेप लेके नाप रहे थे, जब दोबारा हम
पहले दो बार फैसला हुआ तो उस समय के हम नहीं नापे हैं उधर से भैया तोर कमरा का रात हो बैठ रहे हो तो भैया तो पूरा ले ले यार है ना हम तो भाई ले ले रहे हैं उस समय हम कुछ नहीं बोले जी ठीक और छोटे वाले भैया रहेंगे यार और वो दिन तो बोले निशान लगा दिए बोले यहाँ से रहेगा यार कम से कम पूरा कमरा दे देते तो पूरा कमरा भी नहीं दिया कमरा मांगे हो, झूठ न बोलिए। मांगे थे नहीं मांगे मांगे हो, हाँ मांगे थे ना सुनो तो। नहीं यहाँ बोले मांगे हो, मगर वहाँ पंच ने ऐसा कहा है। मगर यदि आपको मान्य नहीं था तो स्पष्ट बोल देना था कि हमको मान्य नहीं है, हम इसमें मंजूरी नहीं है। यही तो मैं बोल रहा सुनो, हूँ, जब हम न दस्तखत नहीं तुम्हारे करना तो तरफ ही न अर्जुन तरफ, हमको बिल्कुल उससे लेना देना नहीं है। मगर तुम वहाँ मान्य कर लिए, मान लो दस्तखत कर दिए, यानी आप मान्य हो गए। उसी बात की कहानी है कि भैया जब तुम नहीं मानोगे यहाँ पे तो तुमको कुछ नहीं मिलेगा, सब जाएगा, तुमको कुछ नहीं मिलेगा। तो क्या देने थे ना ऐसे कैसे न देते यार बाबू, बिल्कुल अरे काहे न वही देते, दादा अरे पॉइंट काहे न देते यार, कब बुका बता दे ऐसा हो नहीं सकता कि देते हैं। कि न दे कर दो, हम नहीं करते। ऐसा तो हो ही नहीं सका, एक तरफा तो जा ही नहीं सकता। बता बाबू गलत बोलत हूँ, नहीं, ये ऐसा नहीं हो सकता है। हमारे सिर कट जा तो मगर हम दस्तखत न करते, न करते, भाई, पंच ऐसे न न पंच करते, देते। पंच न करते भाई, ऐसे न देते पंच। पंच न करते दस्तखत, ऐसे न करते कि हकदार आप भी है। हम वही बोल रहे हैं, हम आपस में दोनों जन बैठ के बात करेंगे, बना है इसी कारण से बना है। हम दोनों जन ही आपस में बैठ के बात करेंगे, कोई मालूम तीसरा आदमी बात इधर पंचायत में करेंगे। ठीक दोनों है, जन बैठ के अच्छी चीज है वो, हम स्वयं मालूम फैसला यदि करेंगे। तुम लोग और बना इधर अब लड़ाई झगड़ा हो रही ना, बस लेवे तैयार नहीं है, लेवे तैयार नहीं है, हो रही ना दो जन से मुंह फोड़ रहे हैं। पूछ रहे हो तो तो उसमें हम यदि लोग मान दोनों लो जन बैठ के चर्चा करेंगे, दोनों जन बैठ के रह गया जैसा डोकरा का रहेगा। कमरा, बाकी आप लोगों के जो कमरा बट चुके हैं मान ली वही बट ही गए, लिखित में डर गए, ठीक है ना। अब जो रह गया डोकरा का हक, डोकरा भी अपने से भी अलग किसी ने निकलवाया है डोकरा। तो वही का अब कहना वो हक है में दोनों जनी वह कहना आधा आधा है कर कि लियो, दो हक- या फिर दो- उनको तीन पैसा हक दे न दो या बल्कि तुम दो हक पैसा में ले लियो, बंटवारा हो। तो एक जनी ले लियो। एक है वही अब तो तैयार नहीं बोलो ना। इतनी सी मनौता की बात है, वही इसका तुम गुहार तैयार मचाए नहीं है, करने तैयार, बाकी गलती से तो साथ कर- कोई दिन तुम्हारा बता है। दो, उस दिन सब चार बैठे हमको रहे। बुलाने के लिए किसी को बोला नहीं गया, बोले नहीं भैया आके तुम बैठो। बुलाने के अगर तो तुम बोलते भैया कि तुम भी बुला लो किसी को, हम भी बुला लेते, हम भी बुला लेते। हमको तुम यहाँ पे बैठो, आगे तुम यहाँ पे चुपचाप यहाँ पे, हम लोग बुलाते। यही गया जज जिसको बुलाने गया तो बुला के लिए आया है, भैया ऐसा ऐसा करना है, ऐसा ऐसा करना है, हाँ बोलो, नहीं तो भैया डुकरा या कह रहा हो भैया कि पूरा जमीन जो जायद देती है सब तुमको कुछ नहीं मिलेगी, ये कहना था उस दिन। तुम डर के तो मान तुम दस्तखत कर दिए, तो कर भी कर रहे हैं यार में कर करिए तो कर लो, फिर मान नहीं करना था ना मान नहीं होना था फिर आप है ना भला? वहाँ पे तो वो पंच लोग खुद अगर मान लो वो खत्म दोनों रहा खाना वहाँ देते तो वो क्या कर, मान लो दोनों खाना देते तो तुम क्या करते? तो कर दिया। वो जजा तू की रही, मतलब बता वो बता रहे। वोट अदालत से दे तो तो जाने थे कि मालूम वही तो हम बात बोल रहे हैं ना। छोटे तालाब जाए भी वही नहीं। देख दोष नहीं है शरीर में। अब जो देगा वो तो ऐसा है, बात की अरे बात बब्बू निकल आती। संतोष मानो, धूरा उठा के मन के उसमें दे दे, भाई बात की हाथ बात जोड़ा निकल पूरे मान जा। बात की तो बात- बाप के हाथ जोड़ के नहीं मान तो मोरी कहाँ तक मान के भैया हाथ नहीं, अब तुमको ऐसे बोल के करिए ना, तुम कैसे बोलिए, तुम मान बात की नौता बात से ना चलो, मानिए। भाई भाई बच्चे हो सामने वही बात आ रही ना, हटमटा वही बात आ रही, हंसी हो रही है जाने के बाद, यार क्या बताएं। वही बात रही ये बैठ ये जाके लाने तीनों को बैठने को धारो। तू नहीं यार है कि हम ही कम में लो है, बस मरे का दुख नहीं है। इतनी मरेगा तो अभी बाबू सारा तेरे मुंह न चलाए चिल्ला जाके, मुंह न चलाए के तभी और चिल्ला बता जाके। ले तो खाने के सामने जा कछु बांट दे किया जब कछु तुम्हें करना हो तो कर, वो हमारे बीच में बात नहीं आवे बिल्कुल। वो जो चांदी चरपटी कहेगा वो हमें बिल्कुल नहीं लेना, तुम्हें लेना हो तो लेना, नहीं लेना तो पूरी दे देना, मगर हमें नहीं देना चाहिए, हम कुछ नहीं चाहिए, कि अगर दीदी हमें कुछ नहीं चाहिए बिल्कुल, वो बोल गाँव हमें नहीं चाहिए, तुम्हें लेना हो तो लेना, नहीं उसको दे देना। पुण्य प्रतापू जान है पापू जान है। नहीं, हम नहीं जो- चाहते। दोनों तो जो हक दिया है आप पुण्य लोगों प्रताप को, आप लोग भी दो। पुण्य प्रतापू जान है। उनको कहना कि बाप हमारे सामने नहीं कहेगा तो हमें नहीं चाहिए। दिया है नहीं, इनको रोकथाम नहीं लगाना चाहिए दोनों को, जो अपने हाथ से मान लो डोकरा दे दिया है तो तुम लोग भी उससे वो न रहो, मान लो जो दे दिया है वो दे दिया, दे दिया। हम तो नहीं मांग रहे उनसे। हाँ, वही बात मैं बोल रहा हूँ ना, लड़कियों को जो दे दिया है उसमें आप लोगों का दोनों का कब्जा नहीं है, दोनों का कोई कब्जा नहीं है, कोई कब्जा नहीं है। एक का नहीं, दे दिया दोनों है, का नहीं है। सबको दे दिया है, बराबर दे दिया है, हमें उसमें समस्या नहीं है। यानी लोग मैं थोड़ी लड़ाई कर रहा हूँ, चाहे लड़ाई कर रहे थे तो उसमें सिर्फ हमें ये क्या है बोल रहे हैं, आगे बोल देते हैं। डोकरा का जो घर बचा है उसमें आप लोग मुनाफा कर सकते हो, बाकी वो डोकरा अपने हाथ से सब निर्णय दे दिया।
बताओ अगर ये पंच अब भाई गांव के ना कहीं कि जब हमारी माने के नहीं है तो बुलाए क्या करे अब भाई डांटी ये कैसा जो आए रहे हैं पंच जब नहीं मानने रहा यही तो कहीं बुलाए काहे रही दस्तखत पहले करना बता। है, ये कहीं की दस्तखत तुम ना अपने करना बैठ के ना कर लेता हम यही कहीं ना कि वो तुम दस्तखत कैसे कर देते वो तो या बालो राव है यार हो सबसे हल्की हुई है तो पूरी बस्ती से सुनो तो घर का उस दो समय भाग जो एक तरफ। ए सुनो अब यहाँ पे चर्चा नहीं होगी, अब खत्म करो यहाँ पे बात। चल जा घर जा घर के जा बाद भी तो जब से हो गए डांटे तो तुम कोनो जाएंगे तैयार नहीं हो खत्म करो बात, जो हो गया हो गया। चल जा घर तेरी जो घर जा जा रही है बताता था बने नहीं और बेगलो को हो रहे हैं। अरे ना की गाड़ी अब ना मिली अब तुम भी बज जा रहा निकल गए बस तुम्हारी 9:30 बज गए 9:30 बज गए निकल गए अब 13 नहीं बजे 9:15 में आता वो तक चले चले तो फिर लौट निकल गए चाचा 9:30 बज गए अरे आधी ना मम्मी ऐसे नहीं आ अरे गिरवानी से लौट के जाती गिरवानी से नहीं ऐसे नहीं आ बस देवर जा ना भाई खाली खटावला वाले का पास नहीं है 9 बजे का नंबर 9 बजे आते हो 12 बजे 12 बजे है ना चलो चलो ए कपड़ा बड़ा मंगाओ तो बस नहीं बेटा बस में 9 बजे निकल गई एक पंखा और रखो है रहन तो सुनता को और जब पाँव पर ले जा रहा है। एक पंखा लाने दो रहन दे ला रहा हूँ बस तो ना मिली भैया।